How to fix Google is muting some sound problem। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का तिकराज यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, ये जो प्रॉब्लम है आपको गूगल की तरफ से होते हैं। ठीक है, मान लीजिए दोस्तों आप किसी ब्राउज़र के अंदर पे है, गूगल यूज़ कर रहा है, तो उसके अंदर पे दोस्तों होता क्या है, अगर हम कोई चीज़ प्ले करने जाते हैं गूगल के अंदर पे, तो गूगल क्या करता है, हमारे साउंड को म्यूट कर देते हैं। ठीक है, तो अगर दोस्तों आपके साथ भी ऐसा कुछ हो रहा है और अगर आपके मोबाइल के अंदर पे भी ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है, तो क्या सॉल्यूशन करना होगा, कैसे आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व होगा, यही मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो वीडियो को शुरू से लेके अंत तक देखिएगा, जो भी सॉल्यूशन उसका होगा उसको फॉलो कर लीजिएगा, आपका प्रॉब्लम डेफिनेटली फिक्स हो जाएगा। ठीक है, वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्विटर पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। यहाँ पर ये देखेंगे हम कि क्या करना होगा सॉल्यूशन। ठीक है, सबसे पहले चीज़ दोस्तों आपको सेटिंग फॉलो कर लेना है। अगर आपके साथ ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है तो सेटिंग पर जाइए, उसके बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करते हुए सिस्टम पर जाइए। यहाँ पे आपको मिलेगा रीसेट ऑप्शन, उसके बाद आपको मिलेगा रीसेट ऐप प्रेफरेंसेस। तो यहाँ पे आपको रीसेट ऐप कर देना है। ठीक है, ये करने के बाद दोस्तों आपको बैक करना है और उसके बाद ऐप एंड नोटिफिकेशन पे जाना है और यहाँ पे दोस्तों आपको सी ऑल ऐप्स ओपन कर लेना है और उसके बाद दोबारा से आपको यहाँ पे क्लिक करना है। ठीक है, थ्री डॉट्स में क्लिक करने के बाद आपको दोबारा से रीसेट ऐप प्रेफरेंसेस करना होगा इसके अंदर पे भी। ठीक है, तो दोनों ही जगह पर आपको सेटिंग मिल जाएगा, तो रीसेट ऐप कर दीजिएगा और ये करने के बाद आपको गूगल सर्च कर लेना है। ठीक है, तो स्क्रॉल डाउन करते हुए सर्च कीजिए, उसके बाद में कर दीजिए फोर्स स्टॉप एंड देन परमिशंस के अंदर पे जाइए, सारे परमिशंस को डिसेबल कर दीजिए या तो फिर स्टोरेज एंड कैश पर जाके क्लियर स्टोरेज कर दीजिए। ठीक है, क्लियर डेटा, उसके बाद ओके करके आपको सारे के सारे परमिशंस अलाउ कर देना है एंड देन मोबाइल को रिस्टार्ट कर लीजिए और चेक करके देखिए, सॉल्व हो जाएगा आपका प्रॉब्लम। मेक श्योर आपका वॉल्यूम इंक्रीज रहे। ठीक है, तो इस तरीके से आपका ये जो प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगा। तो दोस्तों अगर आपको भी ये प्रॉब्लम आ रहा है तो इस सॉल्यूशन को फॉलो ज़रूर कर लीजिएगा। दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।